बच्चों को कफ, एस्मा या चेस्ट कंजेस्शन होने पर हॉस्पिटल के चक्कर और लाउड नेबुलाइजर उन्हें डरा देते हैं। ये अल्ट्रासोनिक नेबुलाइजर लेने के बाद घर पर ही सेफ और स्ट्रेस फ्री ट्रीटमेंट पॉसिबल हो जाता है। इसमें अल्ट्रासोनिक मेश टेक्नोलॉजी है जो मेडिसिन को माइक्रो पार्टिकल्स में बदलती है, जिससे दवा जल्दी असर करती है। इन्फेंट से लेकर छोटे बच्चों तक के लिए सूटेबल। सबसे पहले डिवाइस को साफ करें, मेडिसिन कप में लिक्विड मेडिसिन डालें, मास्क बच्चे के फेस पर जेंटली लगाएं, पावर बटन ऑन करें। नेबुलाइजर बिल्कुल साइलेंट रहता है, जिससे बच्चा बिना रोए आराम से थेरेपी लेता है। यूज के बाद डिवाइस को पानी से साफ कर लें। इसका प्राइस और लिंक जानने से पहले फॉलो और सब्सक्राइब कर दो। इस प्रोडक्ट का प्राइस और खरीदने का लिंक मेरे टेलीग्राम चैनल में अवेलेबल है। टेलीग्राम चैनल का लिंक यूट्यूब और इंस्टाग्राम बायो में मिल जाएगा।